गाइज दिस इज आवर पखाल प्रोग्राम। आज आमर पखाल भात होईची आईटा गोटे डालमा आईटा गोटे खट्टा एटा आमर बड़ी आउ बड़ीर चूरा जो हुए ओडियार से ऑथेंटिक फूड अटे ओडिया खाए ओडियार जहाँ कहते जान अटे से यहाँ बड़ी चूरा आ दिस इज पालंग साग एंड दिस इज पापड़ यह भी गोटे अलग प्रकार साग बैगण आलू एमती पड़ी मिक्सर हो गोटे सागर गोटे गोटे मिक्स टाइप आईटा है कदली जो गोटा पीस पीस भर मसला पूरे जो भजा कराए सेटा आमर ओडियार बहुत गोटे ऑथेंटिक फूड अटे एटा गोटे होती आ गोटे यहाँ आमर साग आलू को बरा टाइप गोटे कराए गोटे सेटा गोटे होती। दिस इज आवर फुल लुक जस्ट सी इट केमिति लागला हमको कमेंट रे जणाइबे। थैंक यू।